बहुत से ऐसे लोग होते हैं या फिर हमें खुद भी खराटों की समस्या होती है, और खराटों की समस्या होने से हम तो परेशान होते ही हैं, लेकिन साथ में हमारे साथ सोने वाले लोग भी हमसे ज्यादा परेशान होते हैं। रात में सोते समय खराटे आने के कई कारण हो सकते हैं। खराटे आना कई बार एक जानलेवा बीमारी भी बन जाता है। इस बीमारी को स्लीप एपनिया कहा जाता है। खराटे आने की मूल वजह सांस के रास्ते में अवरोध का आना हो जाता है। जब हमारे शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा अधिक बढ़ जाती है और ऑक्सीजन कम हो जाता है, तब ऑक्सीजन की पूर्ति के लिए हम सांस लेने की कोशिश करते हैं और सांस के रास्ते में अवरोध आने की वजह से खराटे आते हैं। चलिए आपको बताते हैं खराटे आने के पीछे के क्या कारण होते हैं। आपको बता दें, जब हमारी गर्दन का पिछला हिस्सा संकरा होता है तब खराटे की समस्या जन्म लेने लगती है। दरअसल जब गले का पिछला हिस्सा संकरा हो जाता है तब ऑक्सीजन उस रास्ते से बाहर होकर जाती है और तब आसपास के ऊतक कंपित होने लगते हैं और खराटे आने लगते हैं। वहीं जो लोग पीठ के बल सोते हैं उन्हें भी ये समस्या हो सकती है। जब पीठ के बल सोते हैं तो हमारी जीभ पीछे की ओर हो जाती है, जिससे वो तालू के पीछे मूर्धा पर जाकर लग जाती है और सांस लेने और छोड़ने में दिक्कत होती है। इस तरह हमारे ऊतक कंपन करने लगते हैं और खराटे आने लगते हैं। अब आपको खराटों की समस्या के लिए उपाय भी बता देते हैं। वहीं पानी कम पीने की वजह से भी खराटे की समस्या जन्म लेती है। जब हम कम पानी पीते हैं तब हमारी नाक की नली सूख जाती है। ऐसे में साइनस हवा की गति को श्वास तंत्र में पहुंचने के लिए बीच में सहयोग नहीं कर पाता और सांस लेना और भी कठिन हो जाता है। इसलिए खराटे की समस्या बढ़ जाती है। इस वजह से ऐसे व्यक्ति को पानी अधिक पीना चाहिए, जिससे खराटे की समस्या ना हो। इसी के साथ जो लोग धूम्रपान या नशा करते हैं उन्हें भी खराटे की समस्या हो सकती है। धूम्रपान करने से सांस लेना अत्यंत मुश्किल हो जाता है। इन कारणों से खराटे की समस्या बढ़ जाती है। क्यूरेन हेल्थ डेस्क से आरती की रिपोर्ट।